अरे मीना, ये क्या कर रही हो? अरे विशाल, तुमको दिखाई नहीं दे रहा है? मैं इस पिक को ऊपर चढ़ा रही हूँ। अरे कम से कम घर तो बन जाने दो, फिर चढ़ाना। नहीं नहीं, मुझे अभी चढ़ाना है इसको। अरे मीना, अभी घर नहीं बना है तो उसको अभी नीचे ही रहने दो। अच्छा ठीक है। तो चलो अब मैं जल्दी जल्दी इस घर को बनाकर फिट कर देता हूँ, क्योंकि अभी मुझे बहुत सारे काम अरे हैं। विशाल, ये मशीन मुझे दे दो, तुम जाकर दूसरा काम करो, मैं इसे बिल्डिंग कर देती हूँ। तो चलो यार, जल्दी से बिल्डिंग करती हूँ। ओह नो यार, ये तो गिर गया। चलो फिर से करती हूँ। लेकिन यार सबसे पहले आँखों को बंद कर लेती हूँ, नहीं तो आँख में लग जाएगी। अरे यार, ये फिर से गिर गया। विशाल कहाँ हो तुम? जल्दी अरे आओ। क्या हो गया? अरे ये लो अपनी मशीन, मुझे नहीं करना कोई बिल्डिंग उल्डिंग। चलो कोई बात नहीं, अब मैं इन सभी लकड़ियों को सीढ़ी में अच्छे से लगा देता हूँ। अरे विशाल, ये लो इसे भी लगा दो। और आप सभी लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को